समटाइम्स व्हेन यू ईट इन हरी टॉक और लाफ वाइल ईटिंग, जब कभी तुम ईटिंग के समय, खाते समय हंसते हो, बात करते हो या जल्दी में खाना खाते हो तो यू मे कफ, आपको यू मे कफ गेट हिकअप्स और चोकिंग सेंसेशन, तो आपको कफ, खांसी आ जाती है या तो हिचकी आती है या चोकिंग सेंसेशन होता है। चोकिंग दम घुटना, सफोकेशन टाइप का होता है। दिस हैपेन व्हेन फूड पार्टिकल्स इंटर द विंड पाइप, और ये ऐसा इसलिए होता है जब फूड पार्टिकल्स विंड पाइप में इंटर कर जाता है। ड्यूरिंग द एक्ट ऑफ स्वेलिंग ए फ्लैप लाइक वॉल क्लोजेस द पासेज ऑफ विंड पाइप। ड्यूरिंग द एक्ट ऑफ स्वेलिंग, स्वेलिंग के समय, स्वेलिंग के एक्ट के दौरान जब हम खाना खाते हैं और उसको निगलते हैं दांत से च्यूइंग करने के बाद, तो एक फ्लैप टाइप की एक स्ट्रक्चर होती है एपिग्लोटिस, और वो विंड पाइप के पास को, विंड पाइप के रास्ते को क्लोज कर देती है और गाइड्स द फूड इनटू द फूड पाइप, और फूड को फूड पाइप में जाने के लिए गाइड करती है। इफ बाई चांस फूड पार्टिकल्स इंटर द विंड पाइप, अगर बाई चांस फूड पार्टिकल्स विंड पाइप में इंटर करता है तो वी फील चोक्ड गेट हिकअप्स और कफ, तो हमें चोक्ड सफोकेशन होता है या हिचकी आ जाती है या तो कफ हो जाता है, खांसी आती है।